हे गाइस, आज मैं आपको खांसी की घर पे ही दवाई बनाना सिखा रही हूँ, जो कि मार्केट से बहुत ही अच्छी और एकदम इफ़ेक्टिव होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने लौंग लिए फूल वाली 4-5, और मैंने 8 से 10 काली मिर्ची ली है, और इनको अब मीडियम फ्लेम पर हम तवा पे भून लेते हैं। अब मैंने भून ली है और इसको तवा को नीचे उतार दिया है गैस से। अब मुझे थोड़ा सा अदरक को लेना है, जिसको मुझे कद्दूकस कर लेना है, इसका रस निकाल लेना है। और ये अब मुझे पीसना होगा। आपके पास छोटा वाला खलबट्टा हो तो आप उससे भी पीस सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो मैं ऐसे पत्थर से इसको पीस रही हूँ। बिल्कुल बारीक कर लेंगे इसको पीस करके। और थोड़ी सी क्वांटिटी में हम इसको ले लेंगे, और एक चुटकी हमें हल्दी डालना होगा, और एक ही चुटकी हम सेंधा नमक डालेंगे, जिससे कि ये गले में खराश रहती है तो उससे दूर हो जाएगी हल्दी से। और अब मुझे हनी लेना है, शहद थोड़ी सी लेंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे। गाइस, इसको आप ज़रूरी ट्राई करिए जब आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही हो। फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आपकी खांसी ठीक हुई है इससे या नहीं।